आज तो लॉलीपॉप खाने का मन कर रहा है यार, चलो बना ले रहा हूँ। पर मुझको तो डॉक्टर मना किया कि मिर्च सामान नहीं खाना। चलो उसका क्या, मैं तो डॉक्टर साहब चीज़ मना करता है, पर तो मैं तो खा के रहूँगा लॉलीपॉप और नींबू कैंडी। अरे ये नींबू कैंडी बहुत ही अच्छा लगता है, ये मीठा है पर डॉक्टर मना कर रहा है। बाप रे। अरे बूढ़ा मुझे भी एक मिठाई दो, तुम दिन भर खाते रहते हो। अरे मुझको बूढ़ा ना बोलना, ठीक है? मैं तुम्हारे सब सामान लाया हूँ, ये बड़ा सेट का सामान मैं इसको दे रहा हूँ। ये ब्रेड पकौड़ा कितना अच्छा लगता है बाप रे, ये लेग पीस है बाप रे कितना लुका रहती हूँ, ले ये अपना सामान ले। बूढ़ा मुझको ना बोलना, ठीक है? जाओ तुम यहाँ से जल्दी, मैं